गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू. सो आई होप यू आर नॉट टायर्ड बाय टू लेक्चर्स. वेरी टायर्ड. कौन कौन टायर्ड है? अच्छा, आप बाहर घूम के आ जाओ फिर 5 मिनट और. हाँ, यू कैन हैव स्नैक्स और समथिंग इफ यू वांट. हाँ, तो क्लास तो वैसे भी आगे होने वाली है इसलिए मैं बोल रहा हूँ. मैं तो ऐसे ही पूछ रहा था कि कौन टायर्ड है, थोड़ा और टॉर्चर करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा. ओके, सो इन द लास्ट क्लास वी हैव लेफ्ट एट और वी हैव कंप्लीटेड लिपिड्स, स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस ऑफ वेरियस लिपिड्स. आई थिंक क्लास हैज स्टार्टेड. क्लास स्टार्ट हो गई है राइट या नहीं? सो लास्ट क्लास में हमने लिपिड्स के बारे में डिस्कस किया था. वी हैव कंप्लीटेड व्हाट इज द स्ट्रक्चर ऑफ वेरियस लिपिड्स, हाउ दे कैन बी क्लासिफाइड एंड व्हाट आर द बायोलॉजिकल रोल्स, क्या क्या फंक्शंस वो कन्फर करते हैं. कुछ टर्मिनोलॉजीज भी हमने देखी. वी हैव लर्न डिफरेंट कन्वेंशंस दैट आर यूज्ड विद द नेम्स ऑफ लिपिड्स, ओमेगा नॉमेनक्लेचर एंड डेल्टा नॉमेनक्लेचर, एज वेल एज वेरियस नेम्स गिवन टू द स्फिंगोलिपिड्स एंड वेरियस मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स दैट आर ऑल्सो एग्जिस्टिंग बिकॉज ऑफ डिफेक्टिव एंजाइम्स इन द पाथवेज. सो टुडे वी आर लुकिंग लिटल अहेड ऑफ दैट एंड वी विल बी ऑब्जर्विंग दैट व्हाट हैपन्स व्हेन यू इनटेक लिपिड्स. And we have also learned that there is also endogenous synthesis of lipids in the liver. So we can say that what happens to those lipids basically. जब हम जो diet में fats खा रहे हैं और जो body के अंदर बन रहे हैं, उनका आखिर हो क्या रहा है? Where they are being consumed and how they are being consumed. So today's objective will be to learn about the metabolic aspects of fatty acids. And in general you can say metabolism of fats. So whenever we learn any metabolism, we should begin with the source, कि वो कहाँ से आ रहा है biomolecule. As we have seen in case of carbohydrates, that most of the carbohydrates, they come from the external sources or dietary sources, and the digestion of carbohydrate begin almost in the mouth with the salivary amylase. So similarly, if we begin for lipids as well, अगर हम lipids के लिए भी वैसे ही शुरुआत करें तो we can say lipids might be entering into your alimentary canal as you ingest them, and then they will be moving into stomach, duodenum and small intestine regions. Where do you think the digestion begins? Digestion begins? Mouth? Sure? 30% mouth mein digest ho jata hai. Not lipids. But there is a slight level of smaller amount of salivary lipases that are also secreted in the saliva, but the amount is too minute that it can hardly digest more than 1% of the lipid that is ingested. So 1% se jyada lipid kabhi digest hota hi nahi hai mouth mein, but we have salivary lipases in our mouth. Then it comes the stomach. So because most of the environment in the stomach is aqueous and we do not have any enzyme for digestion of lipids in the stomach as such. But the environment is highly acidic here, bahut zyada acidic environment hai, so non-enzymatic hydrolysis ho sakti hai. As we have seen in case of carbohydrate, ki bahut zyada acidic environment hone ki wajah se thode bahut molecules break ho jate hain, kuch glycosidic bond toot jate hain. Aise hi fats ke case mein acidic environment hone ki wajah se jo ester bonds hain, they can break down. But majority of digestion takes place in the duodenal part. Maximum digestion of fats take place in the duodenum or in the small intestine, where the secretions from pancreas secretes pancreatic amylase, pancreatic lipase, and there will be some intestinal lipases. So these are two major enzymes which are helpful in digestion of the fats. Although this information is overlapping with physiology, aap isko repeat bhi karoge physiology mein. The big problem or the challenge for the digestion of lipid that is encountered in the duodenum is very large size
ऑफ द ग्लोब्यूल्स एंड देयर हाइड्रोफोबिक नेचर. क्योंकि कार्बोहाइड्रेट एक तरफ हाइड्रोफिलिक होते हैं तो उनके लिए इतना डिफिकल्ट नहीं है, दे कैन इजिली इंटरेक्ट विद द वाटर एंड दे बिकम हाईली सॉल्युबल. सो दे आर ब्रोकन डाउन इन टू स्मॉलर पीसेज एंड एंजाइम्स कैन इजिली कंबाइन एंड रिएक्ट विद दैम टू कन्वर्ट दैम इन टू प्रोडक्ट्स. बट इफ यू लुक एट द साइज ऑफ फैट ड्रॉपलेट, because it is hydrophobic, so obviously it will form either micelles or it will form liposome like structures or aggregates, and the size of a lipase enzyme will be this much small in front of a lipid droplet. So it will be really very difficult for this lipase. इस लाइपेज के लिए इतना डिफिकल्ट होगा इतनी बड़ी लिपिड ड्रॉपलेट को ब्रेक डाउन करना. इट विल बी अ टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस. So what one must be done is this drop should be broken down into smaller pieces. इसको बहुत छोटे छोटे pieces में break करना होता है and that process is called as emulsification. So during the emulsification process this droplet is broken down into very small pieces. छोटे छोटे pieces में droplets में break हो जाती है. Then you can say the smaller droplets of the fats are easily accessible to lipases and they can be digested gradually. But what does the emulsification? Emulsification kis cheez se hota hai? Bile juice. Liver forms bile juices. They are stored in gallbladder and then they are secreted into duodenal space. So there is a connection between the pancreatic duct and the gallbladder duct which pour together in the duodenum. That also have additional function of neutralizing the acidity of HCl that is being produced in the stomach. So basic environment create karna aur saath hi saath emulsification karna. If you look at the biochemistry of this, this was physiology part. Lekin hum agar iski biochemistry dekhenge, what is there in the bile juices that breaks this droplet into smaller part and from where do the bile juices originate? Then we can say that cholesterol is important precursor that helps in the formation of bile juices. So under a number of steps, cholesterol is converted into a molecule called cholic acid. But cholic acid is not quite stable, क्योंकि ये कोलेट के फॉर्म में रहेगा, अपना प्रोटॉन डोनेट कर देगा, एंड अनायंस एट सच मे नॉट बी वेरी स्टेबल, वेदर इट इज अनायन और कैटायन, आयंस मे नॉट बी वेरी स्टेबल अंटिल अनलेस देयर इज एन अपोजिटली चार्ज आयन दैट इज हैविंग इंटरेक्शंस विद इट. जब तक कि एक आयनिक इंटरेक्शन ना कर सके वो, सो इट इज नेसेसरी फॉर दिस कोलिक एसिड टू इंटरेक्ट विद सम काइंड ऑफ पॉजिटिवली चार्ज आयंस, एंड दोज टू पॉजिटिवली चार्ज आयंस विद विच दिस रिएक्ट्स आर आइदर glycine an amino acid or taurine another amino acid. Liver mein ye do aur amino acids hote hain, ya to glycine ya taurine. Cholic acid is negatively charged and they will have both the charges. They may be usually zeutoionic in nature, so they will have positive charge as well as negative charge. Now the positive charge of glycine interacts with the negative charge of choline as well as positive charge of taurine interacts with the choline, resulting in the formation of salts which are quite stable and they can be stored for the longer duration in the gallbladder. These salts are also called as bile salts, glycocholic acid or taurocholic acid. Together they are called as bile salts. Now why they cause emulsification? Because if you look at the structure of these molecules, so cholesterol is a four ringed structure, aromatic structure hota hai ki, jisme sterol backbone hoti hai. When it becomes acidic, it has got a subsequent negatively charged group. And if you remember yesterday I told you that cholesterol is a molecule that is amphipathic, jisme hydrophobicity bhi hoti hai aur hydrophilicity bhi hoti hai. So any molecule that is amphipathic in nature that can behave somewhat like soap. जैसे सोप में एक हाइड्रोफोबिक टेल होती है और एक हाइड्रोफिलिक हेड होता है, तो हाइड्रोफोबिक टेल से क्या हो जाता है, वो जो डर्ट होती है क्लोथ्स के ऊपर उस पर अटैच हो जाती है वो, और हाइड्रोफिलिक रीजन वाटर से अटैच होता है. सो व्हेन यू रब दिस और व्हेन यू फोर्स वाटर ऑनटू द क्लोथ्स, द ड्रॉपलेट्स ऑफ द डस्ट और ऑयल दे ब्रेक डाउन इनटू स्मॉलर पार्ट्स. दैट इज द क्लीनिंग एक्शन ऑफ सोप. यू वुड हैव स्टडीड इन क्लास 9th और 10th. एग्जैक्टली सिमिलर फैशन द सॉल्ट्स, the salt formation is just for the stability,
but basically folic acid that will combine here with these lipid droplets, hydrophobic part will interact with this and hydrophilic part will interact with the water. So gradually it will pull apart this larger droplet into smaller pieces, and that will cause the formation of smaller droplets which will be accessible to lipases and thereby enhancing the digestion of lipids in this region. So this process is called emulsification, and this is an essential part of fat breakdown or fat metabolism in the body. This is one part. Ye ek cheez ho gayi. Now if you look at the kind of chemical nature of the molecules that are ingested and those which are formed after digestion, so we can say most of our diet consists of fats, that means triesters of fatty acids with glycerol. Diet mein yehi zyada rehta hai usually, aur kuch had tak phospholipids bhi hote hain. Either you take food, vegetarian food or non-vegetarian food, any of these things are going to have plasma membranes which will have phospholipids in them. So phospholipids bhi hote hain aur kya hote hain, fats bhi hote hain, which are the major forms in our diet. So if you look at the digestion of these things, I mentioned to you about the lipases. हमने कई तरह के lipases के बारे में बात की थी, especially phospholipases. If you remember, we talked about PLA1, phospholipase A1, phospholipase A2, phospholipase C, phospholipase D, right? We didn't talk about that. So this is how we can represent a phospholipid. And any enzyme that is capable of breaking down the ester bonds will be called as lipase in general. उसको हम lipase बोलेंगे in general. लेकिन अगर आप इसका three dimensional space देखेंगे तो जरूरी नहीं है कि एक enzyme जो इस position को access कर पा रहा हो वो इसको भी access कर पाए या फिर इसको भी access कर पाए. So for this reason there are variety of lipases that are present. इसमें आप कह सकते हैं कि जो SYN3 position है, SYN3 means this position and SYN1 position means this. यहाँ पर जो डीएस्ट्रिफिकेशन कर रहे होंगे वो एंजाइम एक हो सकता है. द एंजाइम दैट क्लीव्स हेयर कैन ऑल्सो क्लीव हेयर, बट द एंजाइम दैट क्लीव्स हेयर विल बी एक्चुअली डिफरेंट फ्रॉम दीज टू एंजाइम्स. सो बेस्ड ऑन दिस फैक्ट देयर शुड बी वैरायटी ऑफ लाइपेजेस दैट विल बी प्रोड्यूस्ड इन द पैंक्रियाज और इंटेस्टाइन. एंड मोस्ट ऑफ द डाइजेस्टिव जूसेज, मोस्ट ऑफ द लाइपेजेस दैट आर प्रोड्यूस्ड, दे एक्चुअली क्लीव दिस बॉन्ड. ओके, तो अगर आपसे कोई पूछता है कि डाइजेशन के बाद फैट का एंड प्रोडक्ट क्या होगा, व्हाट विल बी योर आंसर, व्हाट विल बी द फैटी एसिड्स एंड व्हाट? श्योर? नो, दैट इज द थ्योरेटिकल आंसर विच यू माइट एक्सपेक्ट कि फैटी एसिड्स अलग हो जाएंगे और जो ग्लिसरॉल है वो अलग हो जाएगा. बट रियल आंसर इज देर विल बी मोनो असाइल ग्लिसरॉल डेरिवेटिव दैट विल बी लेफ्ट आउट. यानी कि एक असाइल ग्रुप जो बीच वाला ग्रुप है ये अभी भी रह जाएगा, केवल दो फैटी एसिड प्रोड्यूस होंगे. सो दिस इज द यूजुअल और द रियलिस्टिक डाइजेशन ऑफ फैट्स दैट एक्चुअली टेक प्लेस इन द इंटेस्टाइन. फैट्स डू नॉट ब्रेक कंप्लीटली इनटू थ्री फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल, बट दे ब्रेक इनटू टू फैटी एसिड्स एंड मोनो असाइल सब्स्टिट्यूटेड ग्लिसरॉल. जो सिन टू पोजिशन है इस पे अभी भी एक फैटी एसिड लगा रह जाता है एंड दैट इज डायरेक्टली एब्जॉर्ब इनटू द एंट्रोसाइट्स, राइट? तो ये पॉइंट आप चाहें तो नोट कर सकते हैं. मोस्ट ऑफ द डाइजेस्टिव लाइपेजेस क्लीव एस्टर बॉन्ड एट आइदर SYN1 और SYN3. मोस्ट ऑफ द डाइजेस्टिव लाइपेजेस क्लीव द एस्टर बॉन्ड एट SYN1 और SYN3. क्लीव द एस्टर बॉन्ड एट SYN1 और SYN3. And therefore, the final breakdown product of fat, the final breakdown product of fat in intestine is
मोनो सब्स्टिट्यूटेड और मोनो असाइल ग्लिसरॉल, इसको बोलेंगे मोनो असाइल ग्लिसरॉल एंड टू फ्री फैटी एसिड्स, एंड टू फ्री फैटी एसिड्स। तो फ्री ग्लिसरॉल प्रोड्यूस नहीं होगा वहां पर। सिमिलरली अगर हम फॉस्फोल, हाँ बोलो, मोनोसाइल ग्लिसरॉल एंड फ्री फैटी एसिड्स, दो फ्री फैटी एसिड्स बनेंगे। सिमिलरली इफ यू लुक एट द फॉस्फोलिपिड्स, देन इन फॉस्फोलिपिड्स द कंडीशन इज बिट कॉम्प्लेक्स, यहां पर दो बॉन्ड एक जैसे हैं, वहां पर दो बॉन्ड एक जैसे नहीं है। सो यू कैन से देयर विल बी एन एंजाइम दैट विल क्लीव स्पेसिफिकली दिस, इसके लिए दूसरा एंजाइम होगा, इस पोजीशन के लिए दूसरा एंजाइम होगा और इस पोजीशन के लिए कोई और एंजाइम होगा। सो देयर कैन बी फोर डिफरेंट काइंड ऑफ एंजाइम्स दैट विल सिलेक्टिवली क्लीव डिफरेंट बॉन्ड्स इन अ फॉस्फोलिपिड। बेस्ड ऑन दिस फोर डिफरेंट टाइप ऑफ फॉस्फोलाइपेसेस हैव बीन कैटेगराइज्ड। जो यहां क्लीव करता है दैट इज कॉल्ड फॉस्फोलाइपेज ए वन, जो यहां क्लीव करता है ये कहलाता है फॉस्फोलाइपेज ए टू, जो यहां क्लीव करता है फॉस्फोलाइपेज सी, और जो यहां क्लीव करता है वो कहलाता है फॉस्फोलाइपेज डी। ये आपको याद रखना है, एग्जाम में एक दो बार पूछा गया है। फिगर बना दिया जाएगा, एक्स वाई जेड लिखा होगा और आपसे ऑप्शंस में पूछा जाएगा व्हाट इज एक्स, व्हाट इज वाई एंड व्हाट इज जेड। दिस वन इज फॉस्फोलाइपेज ए वन जो सिन वन का एस्टर बॉन्ड क्लीव करता है, सिन टू का जो क्लीव करता है उसे पी एल ए टू कहते हैं। फॉस्फेट से इस साइड में जो क्लीव करेगा वो फॉस्फोलाइपेज सी है, फॉस्फोरस के इस साइड में जो क्लीव करेगा दैट इज फॉस्फोलाइपेज डी। दिस इज पर्टिकुलरली इंपॉर्टेंट बिकॉज दिस इज प्रेजेंट इन सम ऑफ द स्नेक वेनम्स, नॉट ऑल, रिमेंबर नॉट ऑल। कुछ तरह के स्नेक्स जो होते हैं वो न्यूरोटॉक्सिक कहलाते हैं स्नेक वेनम्स, कुछ स्नेक वेनम्स जो होते हैं वो हीमोटॉक्सिक कहलाते हैं। सो ओनली दो स्नेक वेनम्स विच आर कॉल्ड हीमोटॉक्सिक, जिनको हीमोटॉक्सिक कहते हैं, उनके वेनम में फॉस्फोलाइपेज ए टू होता है। ये भी क्वेश्चन एक दो बार एग्जाम में पूछा गया, स्नेक वेनम्स विच आर हीमोटॉक्सिक। एग्जाम्पल अगर आप लिखना चाहते हैं तो कोबरा एंड वाइपर। Now, why would somebody die if snake bites? Snake venom में ऐसा क्या होता है जिससे किसी की death हो जाती है? What would this PLA2 do so that person dies? Breakdown of nervous system. I'm not talking about neurotoxic toxins. Nervous system का breakdown तब होता है जब किसी को crate bite करेगा. Crate is another snake which is neurotoxic. Then what? Obviously, RBCs burst हो जाएंगे। In fact, क्या होता है कि इतना simple भी नहीं है। Phospholipase A2 के cleave होने से ये break हो जाता है। And ये portion जब निकल जाता है, then you can imagine, आप ऐसा समझ लो, this was the structure of a phospholipid. ये phosphate group है, ये एक chain है और ये एक दूसरी chain है। लेकिन अगर ये चेन टूट गई, राइट, ये अलग हो गई, तो अब मैं कह सकता हूं कि ये पूरा स्ट्रक्चर एक लीनियर स्ट्रक्चर बन जाएगा जिसमें एक लंबी चेन और यहां पर एक हाईली पोलर ग्रुप। सो कैन यू इमेजिन दैट दिस विल बी वर्किंग लाइक अ सोप? ये एक सोप के मॉलिक्यूल की तरह होगा जहां एक लंबा हाइड्रोफोबिक रीजन और एक छोटा हाइड्रोफोबिक रीजन होगा। दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज लाइसोलेसिथिन। ओके, लाइक स्नेक के बाइट करने के बाद जो PLA2 है, PLA2 क्लीव्स द मिडिल पार्ट, एक पार्ट उसका ब्रेक कर देता है। सो बचा हुआ जो मॉलिक्यूल होता है दैट इज कॉल्ड लाइसोलेसिथिन एंड दैट्स अ पोटेंशियल डिटर्जेंट और पोटेंशियल सोप। तो स्नेक वेनम के एंटर होने के बाद RBCs की जो मेम्ब्रेन होती है
उनमें फॉस्फोलाइपेज टूटना शुरू होते हैं और जैसे जैसे वो टूटते जाते हैं उनसे रिलीज होने वाले प्रोडक्ट सोप की तरह काम करते हैं एंड दे एनहांस द प्रोसेस ऑफ ब्रेक डाउन ऑफ द मेम्ब्रेन्स। तो ऐसा नहीं है कि स्नेक वेनम से ही डेथ हो जाएगी, बट बिकॉज द प्रोडक्ट दैट इज बीइंग प्रोड्यूस्ड फ्रॉम दैट दैट इज इवन मोर टॉक्सिक, सो दैट्स व्हाई स्मॉल अमाउंट ऑफ स्नेक वेनम कैन बी वेरी डेंजरस, वो ज्यादा डेंजरस हो सकती है, राइट। एंड दिस इज हाउ ये बन जाता है, फिर धीरे धीरे आरबीसी सारी खत्म हो जाती है, दे गेट डिस्ट्रॉयड, सो बेसिकली ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती है टिश्यूज तक, एंड व्हेन ऑक्सीजन डजंट रीच ब्रेन एंड ऑल दी वाइटल टिश्यूज दे स्टॉप वर्किंग एंड दैट रिजल्ट्स इन द डेथ, उसकी वजह से डेथ हो जाती है। न्यूरोटॉक्सिक हार्मोन थोड़े अलग होते हैं, दे आर नॉट रिलेटेड हेयर। न्यूरोटॉक्सिन्स की अगर बात करोगे आप तो दे इनिबिट एसिटाइल कोलाइन एस्ट्रेस। व्हाट इट डज एसिटाइल कोलाइन एस्ट्रेस क्या करता है? साइनेप्स पे, दिस इज द साइनेप्स, सो ऑन द साइनेप्स यू हैव केमिकल मैसेंजर्स विच आर कॉल्ड एसिटाइल कोलाइन। एसिटाइल कोलाइन इज रिलीज फ्रॉम द प्री सिनेप्टिक वेसाइकल एंड देर आर रिसेप्टर्स ऑन द पोस्ट सिनेप्टिक वेसाइकल दैट बाइंड्स टू इट एंड दे डीपोलराइज दिस मेम्ब्रेन, उसकी वजह से यहाँ से नर्व इम्पल्स आगे चली जाती है। लेकिन ये जो एसिटाइल कोलाइन है ये नर्व इम्पल्स ट्रांसमिट होने के बाद इट हैज टू बी रीअब्सॉर्ब बैक इन टू दिस, that can be reabsorbed only when acetyl and choline have been separated or broken down, that is done by acetyl choline esterase enzyme ACH। ye aap padh loge baki kai jagah padhoge physiology mein bhi aur cell biology mein bhi, so acetyl choline esterase helps in the reabsorption of this। ab agar koi cheez is enzyme ko inhibit kar degi to yahan se nikla hua acetyl choline wapas nahi ja payega, iska matlab wo rasta band ho gaya। जब एसिटाइल कोलाइन ही नहीं बचा इसके पास सो अगली नर्व इंपल्स ट्रांसमिट नहीं हो पाएगी, सो ग्रेजुअली द इंडिविजुअल गेट पैरालाइज्ड। बट पैरालिसिस डजंट कॉज डेथ अलोन, किसी एक ऑर्गन की या किसी एक पार्ट की पैरालिसिस से डेथ नहीं होती है, जरूरी नहीं है। इट इज द डायफ्राम विच कॉजेज द डेथ, जिसकी पैरालिसिस से डेथ होती है। सो जब किसी को क्रेट या कोई न्यूरोटॉक्सिन दिया जाता है या बाई चांस चला जाता है देन एसिटाइल कोलाइन एस्ट्रेज इज इनहिबिटेड and due to the inhibition of the nerve impulse transmission diaphragm ka jo contraction hai wo band ho jata hai, to jo death hoti hai basically that is due to the respiratory blockage or choking, saans nahi le pata hai wo individuals aur uski wajah se death ho jati hai। so you can understand the difference between the death caused by neurotoxic venoms and the hemotoxic venoms। hemotoxic venoms mein jo death hogi that will be due to unavailability of oxygen, especially the brain death will take place first, but in this case the respiratory blockage and sometimes the cardiac arrest can also take place in both the cases, fear ki wajah se ya excess adrenaline secrete hone ki wajah se cardiac arrest bhi ho sakti hai, to wo bhi ek dusra reason ho sakta hai dono tarah ke cases mein। but what was important here is chapter mein kya important hai that PLA2 which is a type of phospholipase that is present in most of the venoms and that causes death because the compound that is secreted after this is a detergent and that disintegrates all the plasma membranes especially the RBCs, right? so this should be remembered, ye aapko yaad rehna chahiye, exam mein kai baar pucha gaya ye cheez। similarly when it comes to the fat mein bhi aisa hi hai, ek jo phospholipase and digestive lipases jo hai wo in dono bonds ko to cleave kar denge, lekin ye beech wala portion hai ye cleave nahi hota hai, to ultimate jo product bante hai hum keh sakte hai ki body ke andar fat pura digest jab ho jayega intestine mein, so what will be iron products, either glycerol bhi ban sakta hai if all these enzymes are present, phospholipase C, phospholipase A2 and PLA1, if all these are present and in fact they are present in the intestinal lipases, they will convert this into glycerol and free fatty acids, whereas these are simply called as phospholipase A1, inko lipase A1 kehte hain, to ye keval in membranes ko todte hain aur ek mono substituted glycerol banta hai aur obviously bahut sare amount mein free fatty acids milenge, whether it is phospholipid or it is normal lipid, free fatty acids तो बनी रहे। तो end product क्या होंगे आपके, glycerol हो सकता है, free fatty acids हो सकते हैं, mono substituted glycerol हो सकता है और in fact इस तरह के phospholipid derivatives भी हो सकते हैं, right? now the next thing is what happens in the intestine, ये तो digestion की बात हो गई which is not a part of biochemistry of course, लेकिन इसके बाद क्या होता है, how they will be absorbed into the intestine and then where they will be transported। so I hope you remember what happened to the carbohydrates, glucose ke sath kya hua tha,
ग्लूकोज एंड ऑल द मोनोसैकेराइड्स दे वर एब्जॉर्ब इन द इंटेस्टाइन थ्रू स्पेसिफिक ट्रांसपोर्टर्स दैट वर प्रेजेंट इन एंट्रोसाइट्स. विलाई में सेल्स होती हैं एंड दे आर इन क्रॉस कनेक्शन विद द कैपिलरीज एंड दो सेल्स एंट्रोसाइट कंटेन स्पेसिफिक टाइप ऑफ ट्रांसपोर्टर्स कॉल्ड ब्लड ट्रांसपोर्टर्स. उनकी मदद से ग्लूकोज या फ्रक्टोज या बाकी शुगर्स ट्रांसपोर्ट होती हैं और वो कैपिलरीज से होते हुए दे मूव टू द लिवर not to the other parts of the body because liver will regulate and monitor how much glucose have to be distributed and how much glucose have to be retained. Now what happens to the lipids? Is it following the same kind of pathway or is there any difference between the lipid absorption and the carbohydrate absorption? What is the difference? Suppose this is enterocyte and this is a capillary. And this is lumen. यहाँ पर free fatty acids present है, यहाँ पर monoacylglycerol भी present है, यहाँ पर phospholipids के भी derivatives हैं. So what do you think? What will happen to them? Will they move into capillaries and they will go to the liver or they will move into some other organ? What do you think? They will not be capable of moving into capillaries because they are highly hydrophobic. सिंपल सा रीजन यही है क्योंकि शुगर मॉलिक्यूल हाईली हाइड्रोफिलिक है. दे हैव गॉट लार्ज नंबर ऑफ हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स. सो विद द हेल्प ऑफ ट्रांसपोर्टर्स दे वेंट इनटू एंट्रोसाइट एंड विद द हेल्प ऑफ अनदर ट्रांसपोर्टर्स दे देन मूव्ड इनटू कैपिलरीज एंड कैपिलरी बिकॉज दे हैव हाइड्रोफिलिक एनवायरमेंट एंड दे आर इन द कॉन्स्टेंट फ्लो सो ऑल द एब्जॉर्ब ग्लूकोज मॉलिक्यूल कैन रैपिडली बी ट्रांसपोर्टेड टू द लिवर बाय हेपेटिक पोर्टल सिस्टम. लेकिन लिपिड्स को मेम्ब्रेन क्रॉस करना इनके लिए बड़ी डिफिकल्टी नहीं है बिकॉज दे आर हाइड्रोफोबिक एंड मेम्ब्रेन्स ऑल्सो हैव सिग्निफिकेंट हाइड्रोफोबिक रीजन. द डिफिकल्टी फॉर देम इज टू एग्जिस्ट इन द एक्वस एनवायरमेंट. अगर आप सेल की बात करें तो एंट्रोसाइट के अंदर का जो एनवायरमेंट होगा वो हाइड्रोफिलिक होगा, वाटर बेस्ड होगा. और अगर कैपिलरी की बात करें तो ये इससे भी ज्यादा हाइड्रोफिलिक है क्योंकि यहां पर कॉन्स्टेंट फ्लो है. इनके पास चांस ही नहीं होगा कि एक दूसरे से एग्रीगेट बना पाए, राइट? आइदर दिस शुड बी स्टेबल. अगर ये कॉन्स्टेंट होता, एक तालाब की तरह होता, तो शायद उसमें आप एक ड्रॉप डालोगे ऑयल की, वो कॉन्स्टेंट रुक जाएगी. लेकिन फ्लोइंग उसमें वाटर में, इसको बहुत ज्यादा एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी अपने आप को स्टेबलाइज करने के लिए. सो दे विल नेवर प्रेफर टू मूव आउट ऑफ दिस एंट्रोसाइट. वो इस एंट्रोसाइट से कैपिलरी में कभी जाएंगे ही नहीं. थर्मोडायनेमिकली इट विल बी अनफेवरेबल. बट वेयर दे कैन मूव इज दे कैन मूव टू द स्पेस विच इज अपार्ट फ्रॉम द कैपिलरीज. जो एंट्रोसाइट के, सपोज दिस इज इंटेस्टाइनल ल्यूमन, दिस इज एंट्रोसाइट एंड ऑन दिस साइड देर इज लिम्फेटिक स्पेस, जो एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस है, लिम्फेटिक स्पेस है. सो मोस्ट ऑफ द लिपिड्स दे मूव इनटू लिम्फेटिक स्पेस एंड द एग्रीगेट्स विच दे फॉर्म आर ऑल्सो कॉल्ड एज लैक्टिल्स. वहां पर लिम्फ जो होता है, लिम्फ यानी कि अगर लिम्फ फैट्स के साथ मिक्स हो जाएगा उसको लैक्टिल्स बोला जाता है. Now what? इसके बाद क्या होगा? How they will be transported? This is just a way to escape from highly hydrophilic region. But this is not a survival strategy or a way by which the lipids can actually transport to their destinations. What must happen? What must additional thing happen in this so that they have increased solubility in the plasma, in the lymph? For that reason, there are large number of proteins which are synthesized either by liver or by enterocytes. कुछ प्रोटीन होते हैं जो एंट्रोसाइट या फिर लिवर दोनों जगह सिंथेसाइज होते हैं और वो इन ड्रॉपलेट मॉलिक्यूल्स जो ये लिपिड की मॉलिक्यूल्स हैं इनको रीऑर्गेनाइज करते हैं. दे रीऑर्गेनाइज देम. अदरवाइज क्या होता है? अदरवाइज आप कह सकते हो कि ये एग्रीगेट्स इस तरह के होंगे. द लिपिड एग्रीगेट्स विल बी लाइक दिस एंड दे विल बी हाईली hydrophobic. They will never try to and they will never be moving from one place to another because of hydrophobicity. But specific type of proteins which are also called as apolipoproteins, jinka naam hota hai apolipoproteins, ye synthesize hote hai liver mein bhi aur enterocyte mein bhi. Alag alag type ke hote hai. Enterocyte mein alag type ke hote hai, liver mein alag type ke hote hai. One of the most prominent type of apolipoprotein that is synthesized in the enterocyte is B48. Apolipoprotein B48. और liver में कई सारे होते हैं, A1, 2, 3, 4, 5. वैसे इनके numbers उसमें लिखे जाते हैं, Roman numerals में ऐसे.
ओके. सो एपोलिपोप्रोटीन ए, एपोलिपोप्रोटीन बी, एपोलिपोप्रोटीन सी. These are various kind of apolipoproteins which are synthesized by liver and enterocyte, and they conjugate with the system. किस तरह से? Enterocyte के अंदर ही ये नई assembly तैयार होती है. बीच बीच में इसमें क्या होता है? Proteins लगे होते हैं. So you can say the droplet that was aggregating randomly into a hydrophobic sphere that is reorganized into the enterocyte with the help of these proteins, so that this droplet becomes little more hydrophilic. क्योंकि proteins hydrophilic होंगे, तो इन proteins की वजह से ये जो droplet होती है ये थोड़ी सी hydrophilic हो जाती है. आप कह सकते हो कि ये ApoB48 है, ये ApoC है, कहीं पर ApoA5 लगा हुआ है. So variety of proteins will be present on these. अब इनके कई सारे functions हैं. सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये कर रहे हैं. एक primary function तो यही हुआ कि जब इस तरह की droplet lymphatic vessels में निकलेंगी तो इनकी solubility क्या होगी? It will be little more, higher solubility होगी. That's why they will gradually start drifting from one place to another in the lymphatic vessels. आप जानते होंगे कि जिस तरह से blood vessel का system होता है, closed circulatory system है, वैसे ही हमारी body में lymphatic system भी है. धीरे धीरे lymph flow करता रहता है, and because these have now become hydrophilic, so ये सारी droplets भी धीरे धीरे move करने लगेंगी. और इस तरह के ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर्स जिनमें लिपिड्स, फ्री फैटी एसिड्स भी हैं, इनमें प्रोटीन्स भी हैं, और इनफैक्ट ये जो मॉलिक्यूल्स हैं ये अपने आप से टूट के कहीं और ना चले जाए, फिर से दोबारा से ये अलग होके हाइड्रोफोबिक एनवायरनमेंट ना बना ले, इसलिए ये सारे मॉलिक्यूल कोलेस्ट्रॉल के साथ एस्ट्रीफाई हो जाते हैं. सो यू कैन से दीज आर नॉट प्रेजेंट एज फ्री फैटी एसिड, बट दे आर प्रेजेंट एज कोलेस्ट्रॉल एस्टर्स. ओके, एंड हियर कम्स द इम्पोर्टेंस ऑफ कोलेस्ट्रॉल इन आवर बॉडी. कोलेस्ट्रॉल लिपिड के ट्रांसपोर्ट में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है. अगर कोलेस्ट्रॉल नहीं होगा तो इनको पकड़ के रखने वाला, इनको एग्रीगेट रखने वाला कोई नहीं होगा. दे विल रैंडमली रिलीज ऑफ फ्रॉम दिस प्लेस एंड दे कैन मूव वेर एवर दे वॉन्ट. सो कोलेस्ट्रॉल एस्टर्स एंड प्रेजेंस ऑफ वेरियस प्रोटीन दैट मेक ग्लोब्यूल्स विच आर कॉल्ड एज काइलोमाइक्रॉन्स, जिनको हम क्या कह सकते हैं? काइलोमाइक्रॉन्स कहते हैं इन चीजों को. सो यू कैन राइट डाउन काइलोमाइक्रॉन्स आर दी ऑर्गेनाइज्ड लिपिड ड्रॉपलेट्स. काइलोमाइक्रॉन्स आर दी ऑर्गेनाइज्ड लिपिड ड्रॉपलेट्स. विच कंटेन cholesterol esters of fatty acids, cholesterol esters of fatty acids and various apolipoproteins. ApoB48 is characteristic of काइलोमाइक्रॉन्स. मैं अभी और क्लियर कर दूंगा इस चीज को. हमारी बॉडी में और भी कई तरह की लिपिड ड्रॉपलेट्स होती हैं, तो अगर आप डिफ्रेंशिएट करना चाहते हो कि ये काइलोमाइक्रॉन ही है तो आप कैसे पता लगाओगे? यू आर गोइंग टू लुक एट B48. जिस मॉलिक्यूल पे, जिस लिपिड ड्रॉपलेट पे अगर B48 है, इसका मतलब वो काइलोमाइक्रॉन है, राइट? सो नाउ सब्सिक्वेंटली, क्योंकि ये सॉल्युबल हो चुके हैं, धीरे धीरे लिम्फ में मूव करना शुरू कर देंगे, और लिम्फ में मूव करते करते कहां जाएंगे? वेयर डज द लिम्फ मीट ब्लड वेसल? लिम्फ ब्लड में कहां वापस पोर होता है? अगर लिम्फ और ब्लड में क्या डिफरेंस है? लिम्फ डजंट हैव आरबीसीज, राइट? तो धीरे धीरे कैपिलरीज से जो WBC बाहर निकल जाती है और जो फ्लूइड बाहर निकल जाता है वो लिम्फ बनाता है. लेकिन वो बाहर ही निकलता रहेगा तो बॉडी तो स्वेल हो जाएगी, ब्लड खत्म हो जाएगा. इट हैज टू गो बैक इनटू द ब्लड स्ट्रीम, राइट? इट हैज टू बी इन सर्कुलेशन. सो वेयर डज लिम्फ गोज बैक इनटू द ब्लड वेसल? कहां वापस जाता है? ज्वाइन कहां होता है उसमें? दैट यू विल लर्न इन सर्कुलेटरी सिस्टम. लेफ्ट सबक्लेवियन वेसल, दिस इज क्लेविकल. यहां पर जो बोन होती है नेक पर, क्लेविकल बोन होती है. लेफ्ट साइड में क्लेविकल के नीचे एक ब्लड वेसल होती है जिसको हम लेफ्ट सबक्लेवियन वेसल कहते हैं.
तो उस लेफ्ट सबक्लेवियन वेसल में जाके लिम्फेटिक वेसल जो होती है वो सारा लिम्फ पोर कर देती है उसमें. सो यू कैन से दैट इज द पॉइंट वेयर ऑल द लिम्फ फ्रॉम आवर बॉडी विल बी रिटर्निंग बैक इन टू द ब्लड स्ट्रीम. ऑलराइट, सो दिस इज द पाथ. ये रास्ता है लिपिड. हम खाने के बाद लिपिड का क्या हो रहा है, यूजली इट इज बीइंग एक्यूमुलेटेड इन द पेरिटोनियल स्पेस. इंटेस्टाइन के बाहर जो लिम्फेटिक स्पेस है उसमें धीरे धीरे रिलीज हो रहा है और वहां से ये लिम्फ वेसल्स की मदद से कहां जा रहा है, ब्लड वेसल में जा रहा है. एंड इट इज एंटरिंग इन टू ब्लड वेसल एट लेफ्ट सबक्लेवियन वेसल. नाउ इट मूव्स क्वाइट रैपिडली. पहले धीरे धीरे मूव कर रहा है लेकिन जब ब्लड में एंटर हो गया, सो बिकॉज द सर्कुलेशन ऑफ ब्लड इज टू फास्ट, इट सर्कुलेट्स 72 टाइम्स थ्रू आउट द बॉडी एवरी मिनट, सो द सर्कुलेशन ऑफ लिपिड्स नाउ बिकम वेरी फास्ट. नाउ व्हाट विल हैपन टू दीज लिपिड्स, कहां जाएंगे अब लिपिड्स, where should they go? बताओ कहां जाएंगे, कहां जरूरत होगी लिपिड्स की. where they will be utilized, कहां जरूरत है, कौन से organ लिपिड यूज करेंगे, बताया था कल मैंने. Which tissues utilize? Adipose tissue utilize नहीं करते हैं. Adipose tissue store. जब excess होता है तो store करते हैं. Energy generation कहाँ हो रहा है, fatty acid से या lipid से, muscles. जब आप rest कर रहे हैं किसी भी time, दिन में mostly rest ही कर रहे होते हैं हम लोग, है ना, तो आप कह सकते हो कि most of the times the lipids will be moving towards muscles. लिपिड्स कहाँ कंज्यूम हो रहे होंगे, मसल्स में. लेकिन अगर मसल्स में उनका इतना कंजम्पशन नहीं है जितना कि आपने लिपिड कंज्यूम कर लिया है डाइट में, तो ऑब्वियसली बचा हुआ लिपिड कहाँ जाएगा, दैट विल मूव इनटू एडिपोज टिश्यूज. एंड वन थिंग इज सर्टन, देयर शुड नॉट बी अ लार्ज सर्कुलेशन टाइम फॉर द लिपिड्स. लिपिड्स बहुत समय तक ब्लड में सर्कुलेट नहीं होते रहने चाहिए क्योंकि वो धीरे धीरे फिर ब्लड वेसल्स को ब्लॉक कर सकता है. सो एज सून एज दे मूव इनटू ब्लड वेसल्स, दे शुड बी रैपिडली टेकन अप बाय टारगेट ऑर्गन्स. सो यू कैन से देयर आर टू टारगेट ऑर्गन्स. यहां से निकलने वाले लिपिड्स, यहां से जो काइलोमाइक्रॉन्स जा रहे हैं, दे नाउ मूव इनटू ब्लड वेसल. पहले लिम्फ में जा रहे थे, फिर वो ब्लड में गए. ब्लड से जाने के बाद इनके पास दो ऑप्शंस हैं. वन ऑप्शन इज मसल्स एंड अदर ऑप्शन इज एडिपोज टिश्यूज. Now how will they recognize? कैसे पता लगेगा इनको लिपिड्स को कि मसल आ गई है, अब इनको वहां अनलोड होना है, वहां पर रिलीज होना है. How will they know? And how will those lipids will be taken up by the muscles? So here is an additional role of apolipoprotein. जो काइलोमाइक्रोन्स पे एपोलिपोप्रोटीन लगे थे, एक रोल तो उनका हो गया, सॉल्युबिलिटी इंक्रीज हुई थी. दूसरा रोल यहां पर आता है, वो दूसरा रोल है टारगेट ऑर्गन्स पे जाके उन लिपिड्स को रिकॉग्नाइज करने में हेल्प करता है. सो यू कैन से द कैपिलरी दैट विल बी पासिंग थ्रू दोज मसल्स, मसल सेल के पास से जो कैपिलरी निकल रही होगी, उस कैपिलरी के अंदर यहां पर रिसेप्टर्स लगे होंगे. ओके, एंड दोज विल बी रिसेप्टर्स फॉर apolipoproteins. Okay, so the apolipoproteins that are already conjugated to the chylomicrons, they will now bind to this and complete chylomicron will stay at this position. ये क्या करेगा, यहां पर रुक जाएगा. So chylomicron will stay due to the interaction of these apolipoprotein with the receptors that are present in the endothelial system of the capillaries. Capillary ke andar hi wo receptors hain jin pe ye chylomicrons kya hai, yahan par ruk gaya. But this whole chylomicron, this large chylomicrons cannot enter into muscles. It is necessary that this chylomicron should be disintegrated into its units. Aur muscle ko कोलेस्ट्रॉल की कोई जरूरत नहीं है, मसल को कोलेस्ट्रॉल से स्टेरॉइड्स नहीं बनाने हैं, उसको कोई यूज नहीं है कोलेस्ट्रॉल का. इट विल ओनली रिक्वायर फ्री फैटी एसिड. मसल को एनर्जी जनरेट करने के लिए क्या चाहिए, केवल फ्री फैटी एसिड चाहिए. तो अभी यहां पर यह भी जरूरी है कि ये जो काइलोमाइक्रॉन अटैच हुआ है, दिस शुड बी डिसइंटीग्रेटेड इनटू पार्ट्स एंड फ्री फैटी एसिड्स विल देन बी अब्सॉर्ब्ड इनटू मसल्स. सो फॉर दिस पर्पस, इस काम के लिए यहां पर इसी मेम्ब्रेन पर एंडोथेलियल साइड में एंजाइम्स होते हैं जिनको कहते हैं हम मेम्ब्रेन बाउंड लाइपेजेस.
सो देर आर मेम्ब्रेन बाउंड एंडोथेलियल लाइपेजेस होते हैं विच आर प्रेजेंट इन दी कैपिलरीज. मसल के पास की बात कर रहा हूँ मैं, नॉट एवरीवेयर. सो नियर मसल द कैपिलरीज विल हैव लाइपेजेस, बट दीज लाइपेजेस विल यूजली बी इनएक्टिव. ये इनएक्टिव रहते हैं. इनको एक्टिवेट कौन करता है? इनको एक्टिवेट भी एपोलिपो प्रोटीन ही करता है. सो यूजली एपो ए फाइव होता है, एक एपो ए फाइव दैट एक्टिवेट्स लाइपेजेस. सो यू कैन से नाउ दैट देर आर थ्री मेन फंक्शंस ऑफ एपोलिपो प्रोटीन. एक काम तो है सोल्युबिलिटी बढ़ाना, दूसरा काम है रिकॉग्निशन एट द टारगेट टिश्यूज, और तीसरा काम है डिसइंटीग्रेशन ऑफ काइलोमाइक्रॉन्स एट द टारगेट. ये पॉइंट आप चाहें तो लिख सकते हैं, बायोलॉजिकल फंक्शंस ऑफ एपोलिपो प्रोटीन्स. बायोलॉजिकल फंक्शंस ऑफ एपोलिपो प्रोटीन्स. First one is increasing solubility. Increasing solubility of lipids. Dusra point hai recognition at the target sites. Recognition at the target sites. Aur third function hai activation of membrane bound lipases. Activation of membrane bound lipases. So now it's quite easy. Lipase activate होने के बाद chylomicron disintegrate हो जाएंगे, और आप जानते ही हो कि बने कैसे थे ये, cholesterol esterification से बने थे. तो cholesterol अलग हो जाएगा, fatty acids अलग हो जाएंगे, and there are certain receptors in the membrane of muscles. Muscle की जो membrane होती है उनमें receptors होते हैं, ट्रांसपोर्टर्स होते हैं. उन ट्रांसपोर्टर्स की मदद से ये क्या कर सकते हैं, दे कैन मूव इनसाइड द मसल सेल्स. मसल सेल के अंदर क्या होगा वो हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे, बिकॉज द प्राइमरी फंक्शन ऑफ एंट्री ऑफ दिस फैटी एसिड इनटू मसल्स इज जनरेटिंग एनर्जी. वो एनर्जी इसके ऑक्सीडेशन से डेवलप होगी. सो ये जो फैटी एसिड्स यहां जा रहे हैं उनका बेसिक फेट क्या होगा, बीटा ऑक्सीडेशन. लगभग ऐसा ही प्रोसेस, जस्ट लाइक दिस, अ वेरी सिमिलर प्रोसेस विल ऑल्सो टेक प्लेस नियर द एडिपोज टिश्यूज. एडिपोज टिश्यू के नजदीक से जो कैपिलरीज जा रही होंगी उनमें भी रिसेप्टर्स होंगे, ये यहां पर बाइंड करेंगे, एक्टिवेट होंगे, एंड फैटी एसिड्स विल नाउ मूव इनटू दिस. और एडिपोज टिश्यू क्या करेंगे, दे विल इंटीग्रेट दोज फ्री फैटी एसिड्स विद ग्लिसरॉल, दे विल मेक फैट, एंड दे विल परमानेंटली स्टोर देम इन दी सेल्स, एडिपोसाइट सेल्स कॉल्ड एडिपोसाइट्स. तो वहां पर कौन सा प्रोसेस होगा, लाइपोजेनेसिस. वहां पर लाइपोजेनेसिस होगी, फैट बन जाएंगे, और मसल के अंदर क्या होगा, बीटा ऑक्सीडेशन. Lipogenesis. Remember, there is a difference between lipogenesis and fatty acid biosynthesis. Fatty acid biosynthesis का मतलब हुआ acetyl coenzyme से fatty acid बन रहा है, palmitic acid या कोई और fatty acid बन रहा है, जबकि lipogenesis का मतलब हुआ fatty acids glycerol के साथ combine हो रहे हैं और वो fat बना रहे हैं. Lipogenesis adipocytes में या adipose tissue में होती है, fatty acid biosynthesis क्या होती है, liver में होती है. So you should be clear about this. So this was the circulation, but what we have left here is, जब इनमें से फैटी एसिड निकल जाएंगे तो कुछ चीजें अभी भी रह जाएंगी वापस. There will be lot of cholesterol and apolipoproteins that will be left behind. So if they keep on circulating in the bloodstream, they can again be hazardous. वो नुकसानदायक हो सकते हैं, वो blood vessels को choke कर सकते हैं. So it is always necessary that इसका जो बचा हुआ portion है, which is also called as remnant chylomicrons. Remnant chylomicrons मतलब बचा हुआ पोर्शन chylomicron का, that must move into liver for its metabolism. Liver will have some receptors called remnant receptors. लिवर में क्या होगा, रेमिनेंट रिसेप्टर्स होंगे. तो ये काइलोमाइक्रॉन्स जो यहां से बचा हुआ पोर्शन है वो सर्कुलेट होते होते लिवर के पास जब पहुंचेगा तो लिवर में वो अटैच हो जाएगा, लिवर में अब्सॉर्ब हो जाएगा. एंड लिवर हैज लॉट ऑफ मेटाबॉलिक पाथवेज बाय विच इट कैन यूटिलाइज कोलेस्ट्रॉल. कोलेस्ट्रॉल को बाइल एसिड सिंथेसिस में यूज कर सकता है, और जो एपोलिपो प्रोटीन्स है उनको दोबारा सर्कुलेशन में भेज सकता है, एंड इट कैन यूटिलाइज ऑल दोज थिंग्स. सो दे विल नॉट बी सर्कुलेटिंग एनी मोर इन द ब्लड स्ट्रीम. तो ये पाथ क्लियर हो गया आपको.
दिस होल पाथवे बिकॉज दिस ओरिजिनेटेड फ्रॉम दी डाइटरी फैट्स, क्योंकि ये डाइटरी फैट्स से शुरू हुआ था और फाइनली ये कंजम्पशन यानी कि यूटिलाइजेशन पर जाकर खत्म हो जाता है. इस पाथवे को हम एक्सोजीनियस ट्रांसपोर्ट ऑफ लिपिड्स भी कहते हैं. दिस होल पाथवे इज ऑल्सो कॉल्ड एज एक्सोजीनियस ट्रांसपोर्ट ऑफ लिपिड्स. एक्सोजीनियस ट्रांसपोर्ट ऑफ लिपिड्स. तो आप जब बायोकेमिस्ट्री की बुक्स पढ़ोगे तो हो सकता है कि लिपिड ट्रांसपोर्ट को दो पार्ट्स में उन्होंने डिवाइड कर दिया हो, एक्सोजीनियस ट्रांसपोर्ट एंड एंडोजीनियस ट्रांसपोर्ट. दिस इज व्हाट यू विल रीड इन एक्सोजीनियस ट्रांसपोर्ट. नाउ अनदर थिंग इज एंडोजीनियस ट्रांसपोर्ट, बिकॉज वी ऑलरेडी नो दैट लार्ज अमाउंट ऑफ लिपिड्स कैन ऑल्सो बी सिंथेसाइज इन द लिवर. लिवर में भी फैटी एसिड बायोसिंथेसिस हो रही है, वहां से जो फैट बन रहे हैं वहां तो नहीं रह सकते, क्योंकि लिवर में अगर फैट इकट्ठे होने लग जाएंगे दैट विल कॉज अ डिसीज कॉल्ड फैटी लिवर डिसीज एंड दैट विल स्वेल अप द लिवर एंड इट विल इफेक्ट द फंक्शंस ऑफ लिवर एज सच. तो वहां बनने वाले जो फैटी एसिड्स हैं वो भी उनके जो टारगेट ऑर्गन्स हैं यानी कि मसल या एडिपोज टिश्यू में जाने चाहिए लगातार, रेगुलरली दे शुड मूव. सो दैट पाथवे इज कॉल्ड एज एंडोजीनियस पाथवे ऑफ लिपिड ट्रांसपोर्ट. दैट्स ऑल्सो क्वाइट सिमिलर, इसी की तरह है, कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है. बट द डिफरेंस विल डेफिनेटली बी देयर in the apolipoproteins that bind there. So you can say liver will start synthesizing fatty acids. Liver ke andar fatty acid biosynthesis hoti hai. Kis organelle mein hoti hai ye? Cell ke andar kis part mein hoti hai? Organelle. Within the cell, which organelle will have फैटी एसिड बायोसिंथेसिस? इट टेक्स प्लेस इन साइटोप्लाज्म. एसईआर जो आप बोल रहे हो दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर सिंथेसाइजिंग फॉस्फोलिपिड्स और मेम्ब्रेन लिपिड्स. एसईआर के सरफेस पर, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के सरफेस पर क्या होता है? फॉस्फोलिपिड यानी कि मेम्ब्रेन लिपिड सिंथेसाइज होते हैं, जबकि जो नॉर्मल फैटी एसिड्स हैं विच हैव डेस्टिनेशन टू मसल्स और टू एडिपोज टिश्यूज दे आर सिंथेसाइज इन द साइटोप्लाज्म. सो यू शुड रिमेम्बर दैट आइदर इन साइटोप्लाज्म, क्योंकि हम अभी ट्रांसपोर्ट की बात कर रहे हैं तो हम इसी पे फोकस रहेंगे. मेम्ब्रेन लिपिड जो होते हैं वो उसी सेल के अंदर सिंथेसाइज होते हैं और मेम्ब्रेन पे जाके अटैच हो जाते हैं, दे आर नॉट ट्रांसपोर्टेड एल्सवेयर इन द बॉडी. सो फैटी एसिड बने लेकिन बनने के बाद ये ब्लड स्ट्रीम में नहीं जा सकते हैं, एग्जैक्टली सेम प्रॉब्लम, क्योंकि वो हाइड्रोफोबिक है और वो हाइड्रोफोबिक ड्रॉपलेट्स बना लेंगे, दे विल नॉट हैव एनी सॉल्युबिलिटी इन इट. सो इन ऑर्डर टू इंक्रीज द सॉल्युबिलिटी दे मस्ट ऑल्सो इंटरैक्ट विद वेरियस प्रोटीन्स दैट आर एपोलिपो प्रोटीन्स. हेयर ऑल्सो वी विल हैव लार्ज नंबर ऑफ एपोलिपो प्रोटीन लाइक APOB100. सो यू कैन से मोस्ट ऑफ द एपोलिपो प्रोटीन्स आर कॉमन. एपोलिपो प्रोटीन A4, A3 ये सब लगभग कॉमन है काइलोमाइक्रोन्स के बीच में और यहां से जो मॉलिक्यूल्स निकल रहे हैं उनके बीच में. लेकिन काइलोमाइक्रोन यानी कि एक्सोजीनियस पाथवे से जो लिपिड आ रहे हैं और जो एंडोजीनियस पाथवे से लिपिड आ रहे हैं, इनमें अगर आपको डिफ्रेंशिएट करना है तो आप वहां देखोगे B48 और यहां देखोगे B100. अगर B100 है इसका मतलब वो एंडोजीनियस पाथवे से आ रहा है, और अगर B48 है इसका मतलब एक्सोजीनियस पाथवे से आ रहा है. एंड दिस कुड बी अ वेरी गुड क्लिनिकल डायग्नोसिस, क्योंकि ब्लड में फैट की अमाउंट ज्यादा है, ये दोनों ही केस में हार्मफुल होगी, वेदर एंडोजीनियसली सिंथेसाइज लिपिड इज मोर और एक्सोजीनियसली सिंथेसाइज इज मोर. बट वन थिंग कुड बी अ साइन टू इम्प्रूव द कंडीशन, अगर एक्सोजीनियस लिपिड ज्यादा है यानी कि B48 बेस्ड लिपिड ज्यादा है तो आप डाइटरी फैट कम कर सकते हो, अपनी डाइट में फैट का कंजम्पशन कम कर सकते हो. लेकिन अगर फैट ज्यादा है और B100 वाला ज्यादा है देन यू हैव टू टेक सम ड्रग्स सो दैट योर मेटाबॉलिज्म शुड बी अफेक्टेड एंड दैट शुड बी स्लोड डाउन सो दैट यू डोंट सिंथेसाइज मोर फैटी एसिड्स इन द बॉडी. सो दीज एपोलिपो प्रोटीन्स आर वेरी यूजफुल इन द क्लिनिकल डायग्नोसिस, क्लिनिकल डायग्नोसिस में बहुत यूजफुल होता है ये. नाउ दिस ड्रॉपलेट, ये जो ड्रॉपलेट यहां से निकली है, जिस तरह से वहां से बनने वाले ऑर्गेनाइज मॉलिक्यूल क्या कहला रहे थे? काइलोमाइक्रोन्स. ऐसे ये मॉलिक्यूल्स कहलाते हैं VLDL. VLDL means very low density lipoprotein. They have very low density, of course, because they have large number of lipids. उनमें lipid इतने ज्यादा है और protein बहुत कम है, तो obviously वो हल्के होंगे, पानी से ऊपर float कर रहे होंगे. That's why they have been named as VLDL or very low density lipoprotein. Now they will also have same fate
ये भी या तो मसल्स में जाएंगे और दे विल मूव इन टू द एडिपोज टिश्यूज एंड एज सून एज दे रीच टू द टारगेट्स देर विल बी रिसेप्टर्स देर विल बी मेम्ब्रेन बाउंड लाइपेसेस विच विल क्लीव देम एंड इसके अंदर भी कोलेस्ट्रॉल एस्टर्स ही हैं. सो यहां पर जाके क्या होगा टारगेट टिश्यू में फैटी एसिड्स जो होंगे FFA means free fatty acids, वो तो कहाँ चले जाएंगे इन organs के अंदर चले जाएंगे इन cells में चले जाएंगे या तो adipocytes में या muscle cells में. लेकिन अब बचेगा क्या there will be cholesterol and proteins. So you can say the process of release of fatty acids from VLDL molecules it quite gradual. ऐसा नहीं है कि एकदम से सारे fatty acids निकल जाते हैं. एक जगह अटैच हुआ मसल पे तो कुछ फैटी एसिड निकल गए फिर दूसरी जगह अटैच हुआ कुछ और निकल. द कोर्स ऑफ रिलीज ऑफ फ्री फैटी एसिड्स चेंजेस द डेंसिटी ऑफ दीज लिपिड्स और इट इंक्रीजेस द डेंसिटी फ्रॉम लो डेंसिटी VLDL टू LDL टू HDL. जैसे जैसे क्या होगा उसमें से फैटी एसिड्स निकलते जाएंगे उनकी डेंसिटी इंक्रीज होती जाएगी राइट मतलब उनमें हल्के किस वजह से थे वो लो डेंसिटी फैट की वजह से थी. अब फैट निकल गया तो डेंसिटी बढ़ जाएगी. सो एज सून एज दे रिलीज द फैटी एसिड कंटेंट इनटू द टारगेट टिश्यूज जो बचा हुआ पार्ट है दैट हैज हायर डेंसिटी एंड दे आर नेम्ड एज LDL एंड सब्सिक्वेंटली HDL. ओके दिस इज ऑल्सो नॉट अ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड कन्वर्जन. ऐसा भी नहीं है कि सीधे सीधे VLDL से LDL बन गया LDL से HDL बन गया. इनफैक्ट There is a reorganization taking place at this place. जब कुछ फैटी एसिड निकल जाते हैं तो कुछ नए एपोलिपो प्रोटीन इसके साथ बाइंड होते हैं एंड देन इट फॉर्म्स HDL. सो यू कैन से एट एवरी स्टेप देर इज अ रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ दीज ड्रॉपलेट्स टूवर्ड्स द फॉर्मेशन ऑफ LDL एंड HDL. सो इज दैट क्लियर. लिवर से जो ड्रॉपलेट्स निकली उनमें बहुत ज्यादा लिपिड बहुत ज्यादा फैटी एसिड्स थे उनका नाम VLDL था. जैसे जैसे उन्होंने टारगेट टिश्यूज पर अपने फैटी एसिड्स रिलीज कर दिए दे ट्रांसफॉर्म्ड इनटू LDL एंड HDL. सम पीपल आल्सो हैव अ नेम कॉल्ड IDL दैट इज इंटरमीडिएट डेंसिटी लिपिड्स इन बिटवीन VLDL एंड LDL. एक और लिपिड्स भी होते हैं. सो बेसिकली यू कैन से एज दीज थिंग्स आर जस्ट ट्रांसफॉर्मिंग इनटू दिस the cholesterol content in these things is increasing percentage of cholesterol the percentage of apolipoprotein in these things is increasing so this might make some questions in exam. आपसे पूछा जा सकता है कि इन चारों में से किस में सबसे ज्यादा cholesterol होगा इन चारों में सबसे ज्यादा protein किस में होगा सबसे ज्यादा lipid किस में होगा. so these kind of questions may be followed in exam. now finally this HDL is something like remnant chylomicrons. जैसे chylomicrons का जो बचा हुआ portion था वो कहाँ जा रहा था it was going back to the liver and it was being absorbed there and metabolized there. So this is something like remnant chylomicrons and it will be transported back to the liver. And liver will have HDL receptors. Isme kya honge? It will have HDL receptors jiski madad se ye HDL ke jo bhi components hain cholesterol hai ya jo proteins hain unko absorb kar lega aur absorb karne ke baad unko metabolize kar lega. So you can say if somebody is going for a blood test, अगर कोई lipid profile करा रहा है अपनी और lipid profile कराने के बाद ये पता चला कि blood में LDL का level बहुत ज्यादा है it means the amount of fatty acid that are being synthesized by the liver, they are exceeding the amount of fatty acid that is being consumed up. वो use नहीं हो पा रहे हैं लेकिन बन बहुत ज्यादा रहे वहां से. So that may be an alarming condition. क्योंकि अगर कंज्यूम नहीं हो रहे हैं neither adipose tissue is taking up nor muscles are taking up so gradually these circulating fats will increase in the body and that's why LDL is also called as bad cholesterol. LDL को इसीलिए bad cholesterol भी कहते हैं क्योंकि वो ये represent करता है कि liver से ज्यादा fatty acid ज्यादा cholesterol बन रहा है और वो लगातार circulation में है it's not going back. लेकिन अगर LDL का लेवल नॉर्मल है और HDL का लेवल ज्यादा आ रहा है मीन्स HDL इज ग्रेजुअली मोर सो यू कैन से दिस इज अ गुड कंडीशन दैट मीन्स जो लिपिड है वो एक्चुअली जितने बन नहीं रहे उससे ज्यादा कंज्यूम हो जा रहे हैं बहुत तेजी से कंज्यूम हो रहे हैं. तो आप कह सकते हो कि HDL ज्यादा है तो कंजम्पशन रेट ज्यादा है एंड देर इज अ लाइकलीहुड दैट मोस्ट ऑफ द कोलेस्ट्रॉल इन योर ब्लड दैट इज रिटर्निंग बैक और इट इज रेडी टू रिटर्न बैक टू द लिवर दैट्स वाई दिस इज कंसिडर्ड एज गुड कोलेस्ट्रॉल. इसलिए इसको क्या कहते हैं गुड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं. अगर इसकी अमाउंट नॉर्मल के आसपास है ठीक ज्यादा है तो इसको हम अच्छी कंडीशन मानते हैं
लेकिन अगर LDL का लेवल ज्यादा है तो उसको हम खराब कंडीशन मानते हैं. इसका मतलब ये नहीं है कि अगर 20 फोल्ड ज्यादा HDL आ रहा है किसी की बॉडी में शुड बी वेरी हैप्पी अबाउट इट. वेरी हाई लेवल्स ऑफ HDL कैन ऑल्सो बी हार्मफुल. सो आई एम टॉकिंग अबाउट द मार्जिन्स, जो थ्रेशोल्ड होती हैं, जो लिमिट्स होती हैं. अगर अपर साइड में HDL है देन इट इज गुड, लेकिन अगर LDL अपर साइड में देन इट इज बैड एंड द पर्सन मे बी एट द रिस्क ऑफ कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस. एंड दैट्स व्हाई लिपिड प्रोफाइलिंग इज अ वेरी गुड इंडिकेटिव ऑफ रिस्क ऑफ कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस. जनरली विद इन बियॉन्ड द एज ऑफ 40 पर्सन शुड हैव लिपिड प्रोफाइल सो दैट दे कैन मॉनिटर दैट व्हाट इज द लेवल ऑफ वेरियस काइंड ऑफ लिपिड कंटेंट्स इन द बॉडी. So what will happen if there is more free fatty acids in the body? Agar free fatty acids jyada aa rahe hain blood profile mein, yesterday I talked to you about this. Fasting. So that's another condition. So lipid profile se aap bahut sari cheeze metabolism ke bare mein jaan sakte ho, not only about the lipid metabolism but also about the state of carbohydrate metabolism just by doing lipid profiling. Usme yahi sari cheeze hoti hain, LDL, VLDL, HDL, cholesterol levels, and there are few more parameters that are linked with this. So that can be done here. So is this clear? आपको ये चीज क्लियर हो गई कि लिपिड बॉडी में ट्रांसपोर्ट कैसे होते हैं, दो अलग अलग पाथवेज साइमल्टेनियसली ऑपरेट कर रहे हैं, हाउ दे आर बींग रिकोगनाइज एंड हाउ दे आर बींग टेकन अप बाई द सेल्स, राइट? आगे चले. अभी बीटा ऑक्सीडेशन करना है, नो से क्या होगा? नो से कुछ नहीं होगा. अभी तो कुछ भी टाइम नहीं हुआ है, आधा घंटा भी नहीं हुआ है. अभी बीटा ऑक्सीडेशन कर लेते हैं, चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा. ब्रेक दे दूं? डायरेक्ट छुट्टी होनी चाहिए अब. चलो बीटा ऑक्सीडेशन कर लेते हैं. अगर एनर्जेटिक्स बच रही होगी तो हम एनर्जेटिक्स नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे. वी विल जस्ट लुक एट द पाथवे, इट्स क्वाइट सिंपल. सो द रिमेनिंग पार्ट, हम यहां तक पहुंच गए कि किस तरह से लिपिड सर्कुलेट हो रहे हैं. अब पॉइंट ये बचता है कि वो जब मसल के अंदर चले गए, एडिपोज टिश्यू के अंदर चले गए, सो व्हाट इज हैपनिंग टू देम. सो एडिपोज टिश्यू में रिएक्शन बहुत सिंपल है, दैट्स बेसिकली एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन. वो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि हाइड्रोक्सिल ग्रुप विल कंबाइन विद फैटी एसिड्स एंड दे विल फॉर्म ट्राइएस्टर्स एंड ग्रेजुअली दे विल स्टोर अप इन द एडिपोसाइट्स. सो यू कैन इमेजिन कि एडिपोसाइट में जैसे जैसे फैटी एसिड्स एक्यूमुलेट होना शुरू होते हैं, दे इंक्रीज इन द साइज एंड देन द नंबर ऑफ एडिपोसाइट ऑल्सो इंक्रीजेस. दैट रिजल्ट इन ओबेसिटी. ओबेसिटी में जो सिचुएशन होती है वो मोर, दैट इज इंडिकेटिव ऑफ मोर लाइपोजेनेसिस. बट इफ यू टॉक अबाउट मसल्स, कि मसल में इनका फेट क्या है, सो इन मसल्स फ्री फैटी एसिड अंडर गो ऑक्सीडेशन. वहां पर उनका ऑक्सीडेशन होता है. अ पॉपुलर पाथवे इज कॉल्ड एज बीटा ऑक्सीडेशन एंड द प्राइमरी फंक्शन ऑफ बीटा ऑक्सीडेशन इज टू प्रोवाइड एटीपीज. एटीपी प्रोवाइड करना है. वी हैव बीन अप टू अ प्लेस, हम यहां तक देख चुके थे कि देर आर सर्टेन ट्रांसपोर्टर्स विच ट्रांसपोर्ट फ्री फैटी एसिड्स इन टू द साइटोसोल ऑफ मसल्स. बाहर कैपिलरी जा रही है, कैपिलरी पे वो सारी रिएक्शंस हुई, लाइपेज एक्टिवेट हुआ, फ्री फैटी एसिड्स अंदर आ गए. नाउ द बीटा ऑक्सीडेशन ऑफ फैटी एसिड्स टेक प्लेस इनसाइड माइटोकॉन्ड्रिया. बीटा ऑक्सीडेशन कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है. इसका एक रीजन है एंड द रीजन इज ड्यूरिंग द बीटा ऑक्सीडेशन रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट्स आर प्रोड्यूस्ड, NADH और FADH एंड एसिटाइल कोएंजाइम में. तो अगर ये साइटोसोल में होगा तो उनसे एनर्जी कभी बनी नहीं पाएगी, बिकॉज दे कैन नॉट बी ट्रांसपोर्टेड इनटू माइटोकॉन्ड्रिया एंड दे कैन नॉट कपल विद इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन. सो इट इज एब्सोल्यूट नेसेसरी टू ट्रांसफर दीज फ्री फैटी एसिड्स इनटू द माइटोकॉन्ड्रिया इन ऑर्डर टू बिगिन बीटा ऑक्सीडेशन. बट द चैलेंज इज हाइड्रोफिलिक रीजन इन दिस माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन. माइटोकॉन्ड्रिया दो मेम्ब्रेन की बनी होती है, इनर एंड आउटर, और उन दोनों के बीच में एक स्पेस होता है जिस इज इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, दैट इज हाइड्रोफिलिक. सो एक मेम्ब्रेन होती तो शायद इजी होता फैटी एसिड्स को अंदर जाने के लिए, लेकिन दो मेम्ब्रेन्स हैं, इसका मतलब यहां से यहां चले गए तो इस रिवर को क्रॉस करना, इट्स लाइक अ रिवर विच दे हैव टू क्रॉस, जिसको उन्हें क्रॉस करना है. दूसरा एक रीजन और एक चीज और जो होनी चाहिए, एक्टिवेशन ऑफ अ मॉलिक्यूल. अगर आपको थर्मोडायनेमिक्स थोड़ी सी याद होगी, बायोनर्जेटिक्स जो हमने पढ़ा था, सो ड्यूरिंग एनी बायोकेमिकल पाथवे विच इज एक्सर्गोनिक, जिसमें एनर्जी रिलीज होती है, तो पहले मॉलिक्यूल को उसमें क्या होना होता है, इट हैज टू बी एक्टिवेटेड टू अ हाई एनर्जी स्टेट, सो दैट व्हेन इट कम्स डाउन टू द नेक्स्ट मॉलिक्यूल सम एनर्जी इज रिलीज, देन फर्दर इट इज रिलीज. सो दिस इज वॉट हैपन्स इन मोस्ट ऑफ द पाथवेज. अगर आप ग्लाइकोलिसिस भी देखें, वहां पर क्या है, ग्लूकोज जिसकी एनर्जी बहुत कम है,
that is transformed into glucose 6-phosphate. Then gradually it comes back, comes down, and amount of energy released in the form of ATP or NADH. So an event that will take place even before it enters into this is activation of these fatty acids. Pehle kya hoga? Cytosol mein in fatty acid ka activation hoga. So free fatty acids, they combine with coenzyme A. If you remember, in bioenergetics we talked about the energy transducers, and coenzyme A was also an high energy molecule. Iske bond mein bhi kafi jyada energy thi. So coenzyme A need to be coupled with free fatty acids, but that can only be done by an exergonic reaction that is coupled to it. Conversion of ATP to AMP. ये भी एग्जाम्पल हमने वहां पढ़ा था. दिस इज एन एक्सेप्शनल एग्जाम्पल वेयर एटीपी इज डायरेक्टली हाइड्रोलाइज इनटू एएमपी, राइट? सो व्हेन एटीपी इज डायरेक्टली हाइड्रोलाइज इनटू एएमपी, दिस इज कंसिडर्ड इक्विवेलेंट टू टू एटीपीज. आप ये समझ सकते हो कि यहां पर दो एटीपी खर्च हो गई है, एंड दैट विल बी हेल्पफुल इन कैलकुलेटिंग द ओवरऑल एनर्जेटिक्स ऑफ बीटा ऑक्सीडेशन. ये चीज वहां याद रखनी होगी हमें. We have to subtract the two ATPs in the final bioenergetic profiling of this beta oxidation. So, ये पहला step हो गया. इसके बाद क्या बन गया? This is now called as fatty acyl coenzyme A. इसको अगर represent करना है तो ऐसे भी represent किया जा सकता है, क्योंकि fatty acid में COOH रहता है. So, COOH का OH वाला part जो है वो SH, coenzyme A is like this, and this is the acid part of fatty acid. So when they will react, they will release a water and they will get connected like this. So this will be the general structure of fatty acyl coenzyme A. So you can say by this reaction fatty acids have now become activated. Fatty acid kya ho gaye? एक्टिवेटेड हो गए. अब अगला स्टेप जो है, दैट इज देयर ट्रांसपोर्ट इन टू द माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स. इनको माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स के अंदर जाना है. सो अगेन दिस इज अ सिचुएशन लाइक क्रॉसिंग अ रिवर. एक रिवर क्रॉस करने की तरह है इनको. तो रिवर में अगर बोट होगी तो शायद आसान हो जाएगा किसी को भी क्रॉस करना. दैट बोट इज कॉल्ड एज कार्निटिन. एक कैरियर मॉलिक्यूल है, एक ट्रांसपोर्टर मॉलिक्यूल है आप कह सकते हो, विच इज कार्निटीन, जो इस हाइड्रोफिलिक एनवायरमेंट में फ्रीली मूव कर सकता है. सो इट्स लाइक अ बोट दैट इज प्रेजेंट इन द रिवर विच कैन हेल्प दिस मॉलिक्यूल टू क्रॉस द हाइड्रोफिलिक बैरियर. कार्निटीन, ओके? क्या चीज? साइटोसोल में अगर रिएक्शन होती तो क्या होता? हाँ, साइटोसोल में हुआ है, क्योंकि कोएंजाइम ए का सिंथेसिस जो है साइटोसोल में होता है, दैट इज प्रेजेंट इन हाई अमाउंट देयर. अगर अंदर ज्यादा होगा दैट इट विल अफेक्ट द एटीपी सिंथेसिस. सो आप चाहे तो पॉइंट लिख सकते हैं, कार्निटीन इज द मोबाइल कैरियर. कार्निटीन इज द मोबाइल कैरियर प्रेजेंट इन इंटरमेम्ब्रेन स्पेस. मोबाइल कैरियर प्रेजेंट इन इंटरमेम्ब्रेन स्पेस which helps in transport of fatty acyl coenzyme A. अब अगर रिवर में खाली बोट पड़ी हुई है तो फिर तो लड़ाई झगड़ा हो जाएगा. कई सारे लोग आ गए तो पता लगा बोट ही तोड़ डाली उन्होंने, कोई क्रॉस करने वाला ही नहीं है. देयर शुड बी सम मैनेजर सिटिंग ओवर हियर हु कैन अपलोड थिंग्स एंड हु कैन जस्ट रिटर्न द थिंग्स बैक. सो जो यहाँ पे मैनेजर है जो रेगुलेट कर रहा है इस बोट के कंट्रोल को, दैट इज कॉल्ड CAT, कार्निटीन असाइल ट्रांसफरेस. So there are two enzymes. One is called carnitine acyl transferase 1, which is present on the outer membrane, mitochondria ki bahar wali membrane pe, aur ek iski dusri isoform jo kehlati hai CAT2, that is in the matrix site, yani ki inner membrane, inner mitochondrial membrane mein hoti hai.
सम पीपल ऑल्सो कॉल देम एज CPT1 and CPT2. इसका मतलब होता है कार्निटिन असाइल ट्रांसफरेस और इसका मतलब होता है कार्निटिन पामिटोइल ट्रांसफरेस. क्योंकि मोस्ट कॉमनली द फैटी एसिड दैट इज अंडरगोइंग बीटा ऑक्सीडेशन इज पामिटिक एसिड. सबसे कॉमन जो फैटी एसिड है जिसका बीटा ऑक्सीडेशन होता है वो पामिटिक एसिड होता है, इसलिए कुछ लोग इसको कार्निटिन पामिटोइल ट्रांसफरेस भी कहते हैं. एक ही बात है, कार्निटिन असाइल ट्रांसफरेस या कार्निटिन पामिटोइल ट्रांसफरेस. कुछ बुक्स में आपको इसका नाम CPT मिल सकता है. व्हाट इट डज, इसका काम यह है कि बाहर से आने वाले एसिटाइल कोएंजाइम को इस बोर्ड पे बिठा देगा और जब वो अंदर पहुंच जाएगी उसको उतार देगा. इन बायोकेमिकल सेंस वी कैन से इट हेल्प्स इन द कॉन्जुगेशन ऑफ कार्निटिन विद फैटी एसिटाइल कोएंजाइम. इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन में हेल्प करता है. नाउ यू मस्ट वंडर दैट on one side this enzyme is helping in the coupling of carnitine with the fatty acyl coenzyme, whereas the other enzyme is breaking that bond, is releasing the fatty acyl coenzyme into the mitochondrial membrane. How can this be possible by same enzyme? Ek enzyme dono kaam kaise karta hai, bahar wala kyun nahi kar raha hai? Why this enzyme is not breaking down the bond and why this enzyme is not making the bond? Aisa bhi to ho sakta tha ki andar ka fatty acyl coenzyme bahar nikal ke aa jata. Yes? हाँ आइसोजाइम है, दैट आई एग्री. मैंने भी बोला कि आइसोजाइम्स है, एक ही एंजाइम की आइसोफॉर्म्स है. देन व्हाट, मे बी यू विल गेट द आंसर टू दिस क्वेश्चन इन एंजाइमोलॉजी, लेकिन आप एक्सप्लोर कर सकते हो. अगर तब तक आपको इसका आंसर मिले तो आप मुझे किसी दिन बता सकते हो. यू कैन टेल मी व्हाई दीज टू एंजाइम्स हैव डिफरेंट एक्टिविटीज एंड व्हाट मेक्स आइसोजाइम्स. ये एक रोल हो जाएगा CSIR के सिलेबस में, एक पॉइंट भी है आइसोजाइम्स की इम्पोर्टेंस. तो हम शायद वो क्वेश्चन समझ सकते हैं कि आइसोजाइम्स का मतलब क्या होता है और उनकी इम्पोर्टेंस क्या होती है बायोलॉजिकल सिस्टम में. आई विल एक्सप्लेन दिस इन एंजाइमोलॉजी, डोंट वरी. सो यहां से आने वाला फैटी एसिड कहां आ गया, अब अंदर आ गया. अंदर आने के बाद जो एक्चुअल मेटाबोलिक पाथवे है जिसे हम बीटा ऑक्सीडेशन कहते हैं वो वहां शुरू हो जाएगा. और ये प्रोसेस कोई बहुत बड़ा प्रोसेस नहीं है, इट जस्ट 4-step रिएक्शन विच साइकिल्स ओवर अ नंबर ऑफ टाइम्स. शायद ग्लाइकोलिसिस तो तब भी बड़ी है, ग्लाइकोलिसिस में 10 स्टेप्स होते हैं, क्रेब्स साइकिल भी बड़ा है, लेकिन बीटा ऑक्सीडेशन इज क्वाइट स्मॉलर एंड इट इज सिंपल एंड इजी टू लर्न. डिसोसिएशन में इट सेपरेट्स द फैटी एसिल कोएंजाइम एंड रिलीजेस बैक इनटू द मैट्रिक्स. सो the fatty acyl coenzyme that has entered into mitochondrial matrix is now ready for breakdown into pieces, and during that process NADH, FADH and acetyl coenzyme will be produced. So let's look how this happens. This is a process that take place in 4 subsequent steps. 4 reactions hoti hai keval. So can I write a simple fatty acyl coenzyme by this formula? इस तरह से हम लिख सकते हैं फैटी एसाइल कोएंजाइम को. और अगर हम अल्फा बीटा के हिसाब से देखें तो दिस इज अ फंक्शनल ग्रुप बेयरिंग कार्बन. दिस कुड बी कॉल्ड एज अल्फा एंड दिस कुड बी कॉल्ड एज बीटा. सो इट शुड बी नोटेड बिकॉज दिस इज वॉट डिफाइन्स द नेम बीटा ऑक्सीडेशन, जिसकी वजह से हम ये समझ पाएंगे कि उसको बीटा ऑक्सीडेशन क्यों कहते हैं. The first reaction in this step in the beta oxidation process is a dehydrogenation reaction. Dehydrogenation at these two positions. Dehydrogenation का मतलब होता है हाइड्रोजन का निकलना. इन दोनों पोजिशन से हाइड्रोजन निकल जाएगा, R CH3 CH double bond CH. ओके, दो हाइड्रोजन निकल गए. और जब कहीं से दो हाइड्रोजन निकलेंगे तो ऑब्वियसली रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट बनने के चांसेस है. सो एट दिस पॉइंट FADH इज ऑल्सो फॉर्म्ड. NADH क्यों नहीं बना, FADH ही क्यों बना यहां पर? NADH भी रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट है. दैट कुड बी एक्सप्लेन इन टर्म्स ऑफ बायोएनर्जेटिक्स. इस रिएक्शन की जो एनर्जी रिलीज होगी, जितनी ये एक्सर्गोनिक है
उसके पैरेलल जो कोई एंडरगोनिक रिएक्शन होगी वो उसके साथ कपल करेगी. सो द एनर्जी इज सूटेबल टू द रिडक्शन ऑफ एनएडी इन दिस केस. तो यहाँ पर सॉरी एफएडी इन दिस केस एफएडीएच बन गया. दिस मॉलिक्यूल कैन बी कॉल्ड एज डेल्टा टू इनोइल कोएंजाइम ए. इसका नाम जो होता है वो डेल्टा टू इनोइल कोएंजाइम ए. नाम याद रखना बहुत जरूरी नहीं है, बट यू शुड रिमेंबर वेयर एनर्जी मॉलिक्यूल्स आर बीइंग प्रोड्यूस्ड. द सेकेंड रिएक्शन दैट विल टेक प्लेस इज अ हाइड्रेशन रिएक्शन. हाइड्रेशन मीन्स एडिशन ऑफ वाटर. पानी का एडिशन हो रहा है यहां पर. द एडिशन ऑफ वाटर विल ऑल्सो टेक प्लेस एट दीज टू पोजिशंस. एच एक जगह एच और एक जगह ओ एच. बीटा पोजिशन पे ओ एच और अल्फा पोजिशन पे एच अटैच हो जाएगा. सो द मॉलिक्यूल देन फॉर्म विल लुक लाइक दिस. इज दैट ओके? ये ओ एच एक एच और लगा देंगे यहां पर. ये ओ एच वाटर का है और यहां पर एक एच वाटर से. सो दिस मॉलिक्यूल इज बीटा हाइड्रोक्सी. दिखाई दे रहा है ना लास्ट में नीचे का बीटा हाइड्रोक्सी असाइल कोएंजाइम ए. क्योंकि बीटा पोजीशन पे एक हाइड्रोक्सी ग्रुप लग गया इसलिए ये बीटा हाइड्रोक्सी असाइल कोएंजाइम ए बन गया. डेल्टा टू इज जस्ट बिकॉज इट इज ऑन द सेकेंड पोजिशन. फर्स्ट सेकेंड डेल्टा वाला जो नॉमेनक्लेचर आपको ध्यान होगा वो आईयूपीएसी के अकॉर्डेंस में. सो दैट्स व्हाई इट इज डेल्टा टू इन. इन मीन्स डबल बॉन्ड. द नेक्स्ट स्टेप इज अगेन डिहाइड्रोजनेशन स्टेप. अगला स्टेप दोबारा डिहाइड्रोजनेशन है. जैसा वहां हुआ था ऐसा ही यहां होगा. सो इन दैट डिहाइड्रोजनेशन स्टेप यू विल सी दैट हाइड्रोजन इज अगेन रिमूव फ्रॉम दीज टू पोजिशंस. फिर यहां से हाइड्रोजन रिमूव होगा. अब जो मॉलिक्यूल बनेगा दैट विल बी लाइक दिस. ओ रह जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ. सो यहां पर थोड़ा सा रीअरेंजमेंट होता है. आपको देखने में ही लग रहा होगा कि दोनों हाइड्रोजन यहां से ही निकले, लेकिन इनफैक्ट एक हाइड्रोजन पहले यहां से निकलता है फिर एक यहां से निकलता है और ये वाला हाइड्रोजन फिर इस पर शिफ्ट हो जाता है. बट वी आर नॉट गोइंग इनटू मैकेनिज्म ऑफ दैट. अल्टीमेटली दिस इज द प्रोडक्ट दैट इज फॉर्म्ड एंड दैट इज नेम्ड एज बीटा कीटो असाइल कोएंजाइम ए. तो बीटा हाइड्रोक्सी से अब क्या बन गया? कीटो बन गया. सो सिंपल. एंड देन द नेक्स्ट स्टेप इन दिस स्टेप बिकॉज देयर वाज रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन सो देयर इज अगेन चांस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट. यहां पर जो रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट बनता है दैट इज एनएडीएच. यहां पर एनएडीएच बन गया. अब फाइनली जो स्टेप हो रहा है वो थोड़ा इंपॉर्टेंट है इसको समझना. द लास्ट स्टेप दैट इज टेकिंग प्लेस एट दिस पोजिशन इज एक्चुअली अ क्लीवेज स्टेप. सो आई होप यू रिमेंबर दिस वॉज अल्फा दिस वॉज बीटा. स्टिल अल्फा एंड दिस इज बीटा. ये वाला बीटा कार्बन है. यहां पर क्या होगा अब इस स्टेप में? दिस विल बी क्लीवेज स्टेप वेयर द ब्रेक डाउन विल टेक प्लेस. सो ड्यूरिंग दिस क्लीवेज स्टेप दिस होल मॉलिक्यूल विल बी सेपरेटेड आउट एंड दिस कैन बी कॉल्ड एज सी एच थ्री सी डबल बॉन्ड ओ एस सी ओ ए. In fact, this take place in the presence of another coenzyme. एक और coenzyme की मदद से यह breakdown होता है. So hydrogen of this coenzyme is coming on this carbon and this SCOA is connecting here at this position. So यह पूरा molecule तो यह बन गया CH3 C double bond O SCOA. और यह जो बचा हुआ portion है यह क्या बन जाएगा? R CH3 C double bond O SCOA. राइट. दिस स्टेप इज कॉल्ड एज थायोलिसिस. क्योंकि ये थायोल ग्रुप के प्रेजेंस में ब्रेक डाउन हो रहा है इसलिए इसको क्या कहते हैं? थायोलिसिस कहते हैं. नाउ व्हाट इज अपेरेंट हियर? यहां पे इंपॉर्टेंट जो नोट करने की चीज है वो ये है कि ये मॉलिक्यूल जो टूट के बना है दिस इज एसिटाइल कोएंजाइम ए. ये मॉलिक्यूल क्या है? एसिटाइल कोएंजाइम ए. और जो दूसरा मॉलिक्यूल बना है दैट इज एग्जैक्टली सेम मॉलिक्यूल वेयर यू हैव स्टार्टेड विद असाइल कोएंजाइम ए.
ओनली डिफरेंस इज कि उसमें दो कार्बन कम हो गए बस, है ना। अगर यहाँ पर आपने 16 कार्बन से शुरू किया था तो इसमें 14 कार्बन होंगे एंड दिस कैन अगेन एंटर बैक इन टू द सेम साइकिल। ये वापस इस साइकिल में जा सकता है, दोबारा उसका डिहाइड्रोजनेशन होगा, हाइड्रेशन होगा, फिर डिहाइड्रोजनेशन होगा और थायोलिसिस होगी। सो नाउ यू कैन अंडरस्टैंड द पर्पज ऑफ दीज स्टेप्स कि यहाँ पर हाइड्रेशन क्यों हुआ। हाइड्रेशन होने की वजह से और दोबारा डिहाइड्रोजनेशन होने की वजह से अगेन द सेम काइंड ऑफ मॉलिक्यूल वॉज रीजनरेटेड बिकॉज दैट वॉज एक्सेप्टेड बाई द सेम एंजाइम विच वॉज डूइंग दिस रिएक्शन। सो दैट रिएक्शन कैन साइकिल ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, जिसकी वजह से ये रिएक्शन क्या हो सकती है, साइकिल हो सकती है। अब अगर एक 16 कार्बन की चेन है, मान लो पामेटिक एसिड है, तो उसको कितने साइकिल कंप्लीट करने पड़ेंगे पूरी तरह खत्म हो जाने के लिए। सो दैट इट बी वेरी केयरफुल। यहां देखो ये जो सर्कल्स बनाए मैंने, देर आर 8 सर्कल्स। हाउ मेनी टाइम्स इट हैज टू अंडरगो दिस साइकिल टू कंप्लीटली ब्रेक इन टू द पीसेस। पहले साइकिल में ये टूट जाएगा, दूसरे साइकिल में ये टूट जाएगा और तीसरे साइकिल में ये टूटेगा, साथ में ये भी 2 कार्बन कंपाउंड ही बनेगा। सो द नंबर ऑफ साइकिल्स दे विल बी 1 लेस देन द हाफ ऑफ नंबर ऑफ कार्बन एटम्स। तो अगर हम फॉर्मूला बनाने की बात करें तो कह सकते हैं कि नंबर ऑफ साइकिल्स इज इक्वल टू एन बाई 2 माइनस 1, एन बाई 2 माइनस 1, ये नंबर ऑफ साइकिल्स हो गए। व्हाई दिस इज इंपॉर्टेंट, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में कई बार आपसे ये पूछा जाता है कि पामेटिक एसिड के कंप्लीट बीटा ऑक्सीडेशन से कितनी एटीपी बनेंगी। तो देर आर टू वेज, कुछ स्टूडेंट याद भी कर सकते हैं, 106 एटीपी बनती है, दैट्स परफेक्ट थिंग दैट यू कैन रिमेम्बर। लेकिन ऐसे स्टूडेंट जो सिर्फ याद करेंगे वो C18 वाले कार्बन एटम का एटीपी नहीं निकाल सकते एग्जाम में। सो व्हाई नॉट वी लर्न द मेथड जिससे कि एटीपी निकाली जा सकती है डायरेक्टली। सो अभी हमने ये देखा कि नंबर ऑफ साइकिल्स कितने हैं, एन बाई 2 माइनस 1, ये वाला नोट कर लिया सबने। तो जितने साइकिल हैं उतने ही FADH बनेंगे और उतने ही NADH बनेंगे। एसिटाइल कोएंजाइम में कितने बनेंगे, एक ज्यादा। वहां देख रहे हो आप, 3 साइकिल हुए लेकिन 4 2 कार्बन के कंपाउंड बने। तो अगर इसमें 7 साइकिल हो रहे हैं, इफ इट इज अ 16 कार्बन मॉलिक्यूल एंड देर आर 7 साइकिल्स, सो एसिटाइल कोएंजाइम विल बी 8। तो आप ये भी कह सकते हो कि नंबर ऑफ एसिटाइल कोएंजाइम इज इक्वल टू नंबर ऑफ एसिटाइल कोएंजाइम इज इक्वल टू एन बाई 2। एसिटाइल कोएंजाइम में कितने बनेंगे, एन बाई 2 बनेंगे। तो अब अगर हम ये जानने की कोशिश करें कि पामेटिक एसिड से एटीपी कितने बनेंगे, तो हमारे पास 3 चीजें हैं। NADH उससे एटीपी बन सकते हैं, FADH उससे एटीपी बन सकते हैं और एसिटाइल कोएंजाइम उससे भी एटीपी बन सकते हैं। सो फॉर C16 फैटी एसिड 7 साइकिल्स, राइट, बाई 2 माइनस 1, दैट मीन्स 7 FADH, 7 NADH एंड 8 एसिटाइल कोए, यही होगा ना। एक FADH से कितने एटीपी बनते हैं, द एग्जैक्ट प्रिसाइज कैलकुलेशन इज 1.5। आपने इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में पढ़ा होगा, थ्योरेटिकली 2 है लेकिन कुछ लीकेज हो जाने की वजह से 1.5 ही प्रिसाइज आंसर है। सो 7 इंटू 1.5 इज, am I right? हाँ, 10.5। एक NADH 2.5 ATPs बनाता है, सो 17.5, राइट। ये दोनों सीधे सीधे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट में चले जाएंगे और दे विल प्रोड्यूस ATPs। बट व्हाट अबाउट एसिटाइल कोएंजाइम, एसिटाइल कोएंजाइम कैन एंटर इनटू क्रेब्स साइकिल, सिट्रिक एसिड साइकिल में एंटर कर जाएगा वो। एंड यू नो दैट ड्यूरिंग सिट्रिक एसिड साइकिल एसिटाइल कोएंजाइम ए इट कंबाइन्स विद ऑक्सैलो एसिटेट फॉर्म्स आइसोसिट्रेट सिट्रेट अल्फा कीटोग्लूटरेट, सक्सनाइल कोएंजाइम ए सक्सनेट फ्यूमरेट मैलेट एंड ऑक्सैलो एसिटेट। एंड इफ यू लुक एट दी NADH प्रोडक्शन, NADH
here GTP, then here FADH and another NADH. So this is the Krebs cycle, citric acid cycle यही है basically. तो अगर एक acetyl coenzyme में citric acid cycle में गया है तो आप कह सकते हो कि तीन NADH produce हुए, that means 3 into 2.5, right? एक FADH produce हुआ और एक GTP, it means it is equivalent to 1 ATP. total कितना हो गया? 10 हो गया. so one acetyl coenzyme can produce 10 ATPs. एक acetyl coenzyme में 10 ATP बना सकता है तो 8 acetyl coenzyme will make 80 ATPs. what is the sum? sum कितना होगा? 108. but we should remember here that 2 ATP were utilized during the activation process. so net ATP gain is equal to 108 minus 2, 106. that forms question which have been asked several time in the exam. कई बार पूछा गया. अगर आप बीटा ऑक्सीडेशन का जस्ट इन्वर्स कर दें, मतलब उस साइकिल को उल्टा चलाएं, तो क्या होगा? पहली रिएक्शन जो लास्ट रिएक्शन थी थायोलिसिस, वहां पर एडिशन होगा एक उसका. अगली रिएक्शन जो डिहाइड्रोजनेशन थी उसको आप कह सकते हो कि रिडक्शन स्टेप बन जाएगा. उसके बाद अगली रिएक्शन जो हाइड्रेशन थी वो डिहाइड्रेशन स्टेप हो जाएगी एंड देन अगेन रिडक्शन स्टेप. सो द रिवर्सल ऑफ दैट साइकिल विल बी डूइंग व्हाट? इट विल बी एडिंग एसिटाइल कोएंजाइम आफ्टर एवरी साइकिल. जहां ब्रेकडाउन के टाइम पे क्या हो रहा है, हर बार एक एसिटाइल कोएंजाइम में निकल जा रहा है. अगर वो साइकिल रिवर्स चल रहा होगा तो हर बार एक एसिटाइल कोएंजाइम में अटैच हो जाएगा एंड दैट विल इंक्रीज द लेंथ ऑफ चेन. दैट इज कॉल्ड फैटी एसिड बायोसिंथेसिस. उसको क्या कहते हैं? फैटी एसिड बायोसिंथेसिस कहते हैं. वो लिवर के साइटोप्लाज्म में होती है. सो यू शुड रिमेंबर दैट रिवर्सल ऑफ दैट साइकिल, उसी साइकिल का जस्ट रिवर्सल जो है वो फैटी एसिड बायोसिंथेसिस में होता है. इनके लिए जो एंजाइम्स काम कर रहे थे, हमने चार एंजाइम्स के नाम नहीं लिखे, नाम आप खुद भी बना सकते हो. पहला वाला कहलाएगा फैटी एसिटाइल कोएंजाइम में डिहाइड्रोजनेस. दूसरा वाला हो जाएगा डेल्टा टू इनोइल कोएंजाइम में हाइड्रेटेस. तीसरा वाला फिर बीटा हाइड्रोक्सी डिहाइड्रोजनेस और लास्ट वाला थायोलेस. तो कई बार ये चार एंजाइम्स, इट डिपेंड्स फ्रॉम ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म. इन सम ऑर्गेनिज्म दे आर प्रेजेंट इन ओनली सिंगल एंजाइम. जैसे बैक्टीरिया के केस में क्या होता है, पूरा एक एंजाइम होता है. इट हैज गॉट फोर फंक्शंस, दैट्स अ मल्टी फंक्शनल एंजाइम, और एक ही एंजाइम में चार एक्टिविटीज होती हैं. लेकिन ह्यूमन के केस में या हायर ऑर्गेनिजम्स के केस में ये चारों एंजाइम्स अलग अलग होते हैं, राइट? सो आई जस्ट स्टॉप हेयर, बट देर इज बिट मोर थिंग टू बी एडेड टू दिस. एक तो आप घर से जो करके आओगे होमवर्क, दैट इज यू विल कैलकुलेट द एटीपी फॉर 18 कार्बन, ओके, एंड ऑल्सो फॉर 17 कार्बन. Calculate the ATP generation from beta oxidation of C17 and C18 carbon atom. ये हम next class में discuss करेंगे. मैं मुझे ध्यान ना रहे तो आप बता देना कि ये question दिया हुआ है. पहले के question आपने मुझे बताए नहीं अभी तक, वो question भी बचे हुए मुझे याद है अभी तक. Okay then, see you in the next class. Thank you very much.